भाई ये देखो मोबाइल की जेक की चार्जिंग जेक हर मॉडल की होंगी तकरीबन से। मैं इसके होलसेल का रेट बताऊंगा। कोई भी आपको यूट्यूबर ऐसी वीडियो नहीं बताएगा। चार्जिंग का जेक ओरिजिनल भी बताऊंगा और डुप्लीकेट जो होता है वो भी बताऊंगा। रेट इसका जो है ना होलसेल वो भी बताऊंगा। ये देखो ये वीवो का जेक है। वीवो Y20 Y91 जो भी जेक है ना वीवो का, ये 40 रुपये का जेक है, 40 रुपये का। ये देखो ये ओप्पो मॉडल में लगता है, ये 30 रुपये का है। ये भी Y20 का है, फर्स्ट का भी जो आती है ये 20 रुपये का है ये जेक। ये वीवो का है। और ये जो कीपैड का है जेक, ये अच्छे वाला जेक है, ये 5 रुपये मिलता है हमारे पास। ये सैमसंग का है J5 का मॉडल है ये भी 20 रुपये में मिलता है इधर। ये जेक जो है इनफिनिक्स में लगता है, वीवो में लगता है, ये 5 रुपये का है। ये होलसेल रेट है इसका। ये देखो ये भी जेक 20 रुपये मिलता है। ये देखो ये 7 रुपये मिलता है ये देखो ओप्पो का जेक ये 20 रुपये मिलता है। ये वीगोटेल का है, ये 3 रुपये मिलता है, सिर्फ 3 रुपये। और ये वीगोटेल वाले हैं अच्छे, ये 5 रुपये मिलते हैं। ये इनफ्लिक्स के हैं, ये 20 रुपये मिलते हैं, ये भी इधर हमारे पास। ऐसी वीडियो कोई नहीं बताएगा आपको। ये क्यों मोबाइल लगते हैं E4 में, ये हल्के वाला है, ये 3 रुपये मिलता है। ये E4 के अच्छे वाला जेक ये 5 रुपये मिलता है। ऐसी तफसील कोई नहीं देगा आपको यूट्यूब पर। इंशाल्लाह ऐसी वीडियो नहीं मिलेगी आपको हर जेक के हिसाब से। और हाँ, ये जो टाइप सी का जेक है ये मिलता है 120 रुपये में, हमारे पास होलसेल में मिलता है। ये ऐसी वीडियो हमारे न्यू आते रहेंगी यूट्यूब पर।